हेलो व्यूअर्स, मेरा नाम सोनू है और आप देख रहे हैं आईटी सॉल्यूशन 24/7। आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि 400 असेंबल कैसे होता है। ये देख सकते हैं गीगाबाइट का H4110 मदरबोर्ड है जो B2 है वर्सन, और उसके बाद इंटेल का एक प्रोसेसर है जो कि i3 10 जनरेशन की है, और ये Xeon का 8GB रैम DDR4 और 32 मेगाहर्ट्ज़ के साथ है, 3200 मेगाहर्ट्ज़, और ये रहा 256GB एवरेज की रैम है। देख सकते हैं बोर्ड का अनबॉक्सिंग हो रहा है। देखो गीगाबाइट की बोर्ड कुछ ऐसे पैकेजिंग में आ रहा है। तो इसका बेजल, ये जो साका केबल, मेरा मदरबोर्ड, देख सकते हो मदरबोर्ड। इसमें 3.2 जनरेशन की 2 पोर्ट है USB वाले। इसका प्रोसेसर मॉडल 3250। ये ब्रांडेड प्रोसेसर है, 3 साल का वारंटी, इसके साथ ही उसका फैन आता है। देख सकते हो बस वीडियो वालों को थोड़ी बहुत दिक्कत आती ही रहती है। मेरा उसका प्रोसेसर देख सकते हो, प्रोसेसर एकदम ब्रांड न्यू कंडीशन में। देख सकते हो उसका खाँचे को खाँचा जिसे मिलाकर डालते हैं, अपने आप ही रुक जाएगा। उसके बाद फैन दो देख सकते हो, फैन लग गया पहले साइड का, उसमें ग्राउंड मार के और इसके अंदर फंसा रहता है। उसके बाद देख सकते हो रैम, उसका SSD जो NVMe वाले, ये देख सकते हो उसका स्लॉट ये वाले कुछ ऐसे खुलती है, और उसके बाद इसको ऐसे लगा रहना चाहिए। ये हो गया हमारा कंप्लीट सेट। उसके बाद लोडिंग लाइसेंस पीस, हमारे डीजे, इसमें HDMI पोर्ट है, 2 PS2 पोर्ट है माउस और कीबोर्ड के लिए, और 4 2 जनरेशन के USB पोर्ट, और 2 है 3.2 जनरेशन के USB पोर्ट। लैंड पोर्ट है, ये हमारा वॉल्यूम ऑडियो के लिए है। अभी हम इसको डिस्प्ले देख कर छोड़ दिए, उसके बाद में बोर्ड करेंगे। इसको ऑन करने के लिए यहाँ पर 4 पिन है, उसको शॉर्ट कर लेना है। ये देख सकते हो मतलब हमारे बोर्ड ऑन हो गई। देख सकते हो डिस्प्ले भी आ गई। कीबोर्ड पहली बार थोड़ा टाइम निकली, डिस्प्ले आ गई। देख सकते हो आई बोर्ड बिल्कुल सही है। इसको एक बार कैबिनेट में फिटिंग करके लोड करता हूँ।